हेलो गाइस, आपके अपने चैनल मेडिकमेंट नॉलेज में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉप्सिल्स के बारे में। जानेंगे इसकी कंपोजिशन, यूजेज, साइड इफ़ेक्ट्स, प्राइस, इन सभी जानकारियों के बारे में। बस आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और यदि आप भी हमारे चैनल के माध्यम से दवाइयों से जुड़ी जानकारी पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि हर आने वाली ऐसी ही नई वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। कॉप्सिल सिरप मैन्युफैक्चर किया जाता है सिप्ला द्वारा। बात करें इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स की, इसके अंदर 3 इंग्रेडिएंट्स होते हैं। पहला डाई फिनाइडेरामाइन, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट। यह आपको 100 ml का सिरप 70 रुपये की MRP पे किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाता है। बात करें इससे होने वाले फ़ायदों के बारे में, यदि आप सर्दी, खांसी, गले में खराश जैसी समस्या से परेशान हैं तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको इससे बहुत ही जल्दी फ़ायदा लगना शुरू हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसको यूज करने के तरीके की। यदि आप एक एडल्ट हैं, आप सुबह शाम एक एक ढकना गर्म पानी से इसे लें। यदि आप इसे बच्चे को यूज करा रहे हैं तो आप इसे आधा आधा ढकना यूज कराएं। अब बात आती है इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। इससे होने वाले जो साइड इफ़ेक्ट हैं, वॉमिटिंग, नोजिया, पेट दर्द होना, सिर चकराना आदि जैसे, और साथ ही में आपको इससे नींद आ सकती है। तो आप ध्यान रखें, इसे लेने के बाद में ड्राइविंग ना करें। अब बात कर लेते हैं सावधानियों के बारे में। दोस्तों, जो प्रेग्नेंट वोमेन है उन्हें बहुत ही सावधानी के साथ में इसका इस्तेमाल करें, या डॉक्टर्स के परामर्श के बाद ही उन्हें इस्तेमाल कराएं। मुझे आशा है कि मेरे द्वारा इस सिरप के बारे में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।